नमस्कार दर्शक बंधु ओडिया प्राइम टीवी रे आपण मानकु पुणी थे स्वागत। दर्शक बंधु आज जुलाई 5 आज भिडियो आपण मान जानक पाइबे आज सकाळ आसीथिबा तीनोटी बड़ खबर। तेबे दर्शक बंधु आसन जानिया कोन जे खबर बास्ता पूर्वरु वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाइ रखबे। खबर नंबर 1 केंद्र सरकारी कर्मचारी पई खुशी खबर। मोदी सरकार पुणी थे एक बड़ उपहार देवाक जाउछंती। केंद्रीय कर्मचारी माने जुलाई 2025 रु 4% डीए वृद्धि करेंगे। यह सहित महंगा भत्ता बर्तमान 55% रु 69% को वृद्धि पाइब। खबर नंबर 2 उपर मुंडे लगाण वर्षा जो हीराकूद जल भंडार जलस्तर वृद्धि पाई तेणु चलित वर्ष प्रथम बन्या जल निष्कासन हेब। आसंता 6 तारिख अर्थात काली दिन 10टार हीराकूद डैम गेट खोल। हीराकूद जल भंडार कर्तृपक्ष एथिपाई 12 जिलार जिलापाल को सतर्क कराइछंती। खबर नंबर 3 आसला खुशी खबर कमिला सुना दर। आज भारतीय बजार में 22 कैरेट सुना मूल्य श्रमती 88,850 टଙ୍କା थिया बेले 24 कैरेट सुना मूल्य श्रमती 96,650 टଙ୍କା रही। सेपरी ओडिशा राजधानी भुवनेश्वर यही दर यथाक्रमे 28,650 टଙ୍କା और 97,120 टଙ୍କା रेकर्ड होती। तेबे दर्शक बंधु ये आज सकाळ तीनोटी बड़ खबर जहाँ आप जानक पाइले। तेबे वीडियो को लाइक कर दियंते और आप कोई वीडियो चाहते सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाइ रखबे।